वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारुफ करवाने। मेरा नाम अहमद अली है और ये मेरा पहला टाइपिंग टेस्ट है। अच्छा बेटा, आपसे एक सवाल भी पूछना है हमने। आप हमें ये बता दें कि इन पेज को किस कंपनी ने बनाया? कंसेप्ट सॉफ्टवेयर नामी कंपनी ने। ठीक है बेटा, अब आप लिखना शुरू करें। शाबाश, थैंक यू। नहीं, आप लॉन्ग पे लिखेंगे जी। रीसेट करके लॉन्ग पे कर लें आप। यस, एक ही दफ़ा आपको लिखना होगा। मच्छर तो काफी इधर भी होते यस जी, कंप्लीट हो गया। शाबाश बेटा। 43। यस जी, 43 आपका स्कोर है। अहमद अली, वेरी गुड बेटा। आपका पहला टेस्ट था, स्कोर बहुत अच्छा है। आपके तकरीबन 25 में से 20 नंबर आए हैं। 50 से ये कम है, 40 से ऊपर है। थैंक यू बेटा, थैंक यू।